फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल अंकिता बेबी केयर। फ्रेंड्स, यह तो आपने सुना होगा कि जो है जायफल बच्चों के लिए कितना फ़ायदेमंद होता है। जायफल एंटीबैक्टीरियल होता है और एंटीबायोटिक भी होता है। यह जो है बच्चे की सर्दी जुखाम खांसी को ठीक करता है। इसके अलावा जो है यह बहुत सारी बीमारियां जो बच्चों को हो जाती हैं उसमें बहुत ही ज़्यादा मदद करता है ठीक करने में। इससे अगर आप अपने बच्चे को दे रही हैं तो बहुत ही ज़्यादा यह फ़ायदा करता है। लेकिन फ्रेंड्स, बात यह है कि जायफल बच्चों को जो है देने का तरीका क्या है और यह किन किन जो है बीमारियों में बच्चे को हम दे सकते हैं, आज की वीडियो में हम यही बताएंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे मैं जो भी बेबी केयर से रिलेटेड वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे और आप जो है मेरी वीडियो को सबसे पहले देख सकें। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करते हैं कि बच्चे को सर्दी जुखाम खांसी हो तो कैसे जो है जायफल बच्चे को देना है। जायफल जो है एंटीबैक्टीरियल होता है और सीजनल इन्फेक्शन को दूर करता है। इसकी तासीर जो होती है वह गर्म होती है। इससे जो है खाने से शरीर में गर्मी आती है। अगर बच्चे को खांसी हो रही है तब आप जायफल को पीसकर शहद में मिलाकर बच्चे को खिलाइए। अगर बच्चा 1 साल से बड़ा है तो उस केस में आप जो है जायफल को पीसकर 0.5 मिलीग्राम बच्चे को दूध के साथ या फिर पानी के साथ पिला दीजिए। इससे जो है बच्चे की सर्दी खांसी जुखाम बहुत ही आसानी तरीके से ठीक हो जाएगी। उसके बाद नेक्स्ट है, बच्चे को अगर पेट दर्द हो रहा है या फिर गैस बनी है, अपच की दिक्कत है, तो उस केस में जायफल को पीसकर घी या शहद में मिला के बच्चे के पेट पर या नाभि के पास लगा दीजिए। इससे जो है अपच और पेट दर्द में बच्चे को बहुत ही ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। यह जो है मेटाबॉलिज्म को तेज करके कब्ज गैस अपच को दूर करने में हेल्प करता है। नेक्स्ट जो है वह है मुंह के छालों में। अगर बच्चे को छाले हो गए हों या फिर मुंह के आसपास जो है इन्फेक्शन हो गया है या जो है बच्चे का ओंठ या मुंह के पास छोटे छोटे दाने निकल आए हैं, मुंह कट गया है, तो उस केस में जो है आप अपने बच्चा जो है खाना पीना बंद कर देता है और बच्चा बहुत ज़्यादा रोता भी है। साथ ही साथ बच्चा चिड़चिड़ा हो जाता है। बच्चे को भूख तो लगती है बट बच्चा जो है दर्द की वजह से कुछ खा नहीं पाता है। तो उस केस में आप जो है जायफल को पीस के मिश्री के साथ घोल लीजिए। फिर उसको जो है 1 चम्मच, बच्चा छोटा है तो 0.5 ml बच्चे को जो है दूध के साथ या पानी के साथ पिला दीजिए। इससे जो है बच्चे के जो मुंह में जो छाले हैं वह बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएंगे। अगर बच्चा बड़ा है तो आप बच्चे को जो है 1 छोटा चम्मच आप पिला सकती हैं। नेक्स्ट जो है, बच्चे का अगर कान दर्द हो रहा है, बच्चों के कान दर्द में जो है जायफल आप 2 तरीके से उपयोग कर सकती हैं। पहला जो है, बच्चे का कान दर्द हो रहा है या फिर बच्चे के कान में सूजन आ गई है तो उस केस में क्या करना है कि जायफल को पीसकर पेस्ट बना लीजिए। उसके बाद जो है बच्चे के कान के पीछे लगा दीजिए, इससे ठीक हो जाएगा। अगर बच्चे का जो है कान अंदर से दर्द हो रहा है तब जो है आप सरसों का तेल ले लीजिए, उसमें जो है जायफल को पीस के अच्छे से गर्म कर लीजिए। उसके बाद तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए तो तेल को ठंडा करके उसको जो है छान लीजिए। जब तेल ठंडा हो जाए तो बच्चे के कान में 2 बूंद तेल जो है डाल दीजिए। इससे जो है बच्चे का कान दर्द ठीक हो जाएगा। उसके बाद जो फ्रेंड्स नेक्स्ट है वह है कि अगर बच्चे को जो है भूख नहीं लग रही है या बच्चा कुछ खा पी नहीं रहा है तो उस केस में आप बच्चे को जो है बच्चे के खाने में या फिर दूध में जायफल को पीसकर बच्चे को दे दीजिए। इससे जो है बच्चे की
इम्यूनिटी जो है स्ट्रॉन्ग होती है। दूसरा जो है बच्चे का डाइजेशन ठीक रहता है। इससे जो है बच्चे को भूख लगती है और बच्चा जो है अच्छे से खाने पीने लगता है। यह बच्चे की भूख बढ़ाने में भी काफ़ी मदद करता है। उसके बाद जो है कि बच्चे को नींद नहीं आ रही है या बच्चा जो है सोता नहीं है, चिड़चिड़ा हो गया है, तब भी जो है आप बच्चे को जायफल पीसकर बच्चे के दूध में या फिर खाने में मिला के दे सकती हैं। इससे जो है बच्चा शांत रहता है और अच्छी नींद भी लेता है। अब बात करती हूँ फ्रेंड्स कि अगर बच्चे को जायफल देना है तो कैसे देना है। यदि आपका बच्चा 6 माह से अधिक उम्र का है तो आप जो है बच्चे को जायफल मतलब 0.5 मिलीग्राम, अगर मौसम गर्मी का है तब आप बच्चे को दिन में 1 बार दीजिए। अगर मौसम ठंडी का है और बच्चा 1 साल का है तब उस केस में आप बच्चे को जो है 0.5 मिलीग्राम जायफल को पीस के दिन में 2 बार दे सकती हैं। सबसे पहले आपको करना क्या है कि इसे जो है किसी साफ़ पत्थर पर पीस लीजिए। उसके बाद 1 चम्मच दूध या पानी के साथ मिला के बच्चे को इसका पेस्ट बनाकर या घोल बना के बच्चे को आप पिला दीजिए। बच्चे को बहुत ही ज़्यादा आराम मिलेगा। आई होप आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू दोस्तों।